अब हम चेक करते हैं, साइन अप हमने किया है, ओके, वी विल चेक दैट द मेल इज कमिंग और नॉट, ओके, आई थिंक दैट दिस इज द मेल, ओके ओके, इट विल टेक 2 to 3 minutes, ओके, एंड दिस मेल विल बी सेंड बाय द सेल्स पोस्ट कंपनी फॉर यू दैट योर थैंक्स फॉर साइनिंग अप, ओके, दिस इज द थैंकिंग थैंक्स मैसेजेस, ओके, एंड नाउ वी विल क्लिक ऑन वेरीफाई अकाउंट. This button you should press. Which one? Verified account, and this is your username. When you will click on verify account, their meaning is that Salesforce will verify that your Gmail credential is correct or not. Okay. Now Salesforce platform is asking to you to enter the credentials. Okay. Means enter the password. What will be useful to perform the login operations. Okay. So now I will implement, he is providing the suggestions also, okay, that password must be strong. So I am just entering the password here, okay, I am entering the password. You can enter the any strong password. In what city? This is a security question, okay, there are lots of security questions. Suppose that if you are forgetting the password, then you can recover the password using security questions, okay. Then there are lots of questions there. In what city you born? Okay, I will simply put here Indore. Okay, and you can put according to you. And just I will click on change password option. Okay, means your sign up process has been completed. Okay, and you can redirecting to Salesforce dashboard. Okay, this is the Salesforce dashboard from where you can customize the applications according to customer needs, according to business needs. Okay, so this is the Salesforce dashboard. Okay, तो ये Salesforce का dashboard है. जब आप first time पूरी तरह से sign up हो जाएंगे, पूरी तरह से आपका account verify हो जाएगा, उसके बाद आप Salesforce के अंदर directly Salesforce का जो बैकएंड पार्ट होता है, मतलब सेल्सफोर्स में दो पार्ट होते हैं, एक सेल्सफोर्स का बैकएंड पार्ट होता है और सेल्सफोर्स का फ्रंट एंड पार्ट होता है. तो ये सेल्सफोर्स का बैकएंड पार्ट है, यहां पर आप एंटर कर चुके हैं. आपको अपना प्रोफाइल देखना है तो यहां पे सेल्सफोर्स के अंदर आप राइट साइड बार में क्लिक करिए. यहां पर आपने जो भी नेम दिया था, आपका जो फुल नेम था, मतलब फर्स्ट नेम लास्ट नेम, इनको कॉन्केटिनेट करके फुल नेम बना दिया. ये सेल्सफोर्स का क्या है, एक यूनिक यूआरएल है, ठीक है. और इसके बाद आपको यहां पर आप इसको लॉग आउट, एक बार अपन इसको लॉग आउट करके भी देखते हैं, ठीक है. अगेन वी विल लॉग इन दिस वन, ओके. तो वी विल एंटर द यूजर नेम एंड पासवर्ड, ओके. तो सपोज दैट यू आर न्यू, अगेन कम इनटू द सेल्सफोर्स प्लेटफॉर्म, ठीक है. तो आपको साइन अप एक बार करना है, लॉग इन आप मल्टीपल टाइम कर सकते हो. तो जैसे आपको अगेन, यदि इफ यू आर कम अगेन इनटू द salesforce.com applications, देन व्हाट यू विल डू, ओके. You will not implement the sign up process. You can just implement the login process. Okay. For login, Salesforce provide unique URL. The URL will be login.salesforce.com. Okay. This is the URL for logins, login purpose. ये URL है login के लिए. तो मतलब आप यदि एक बार sign up करेंगे तो दोबारा आपको sign up करने की जरूरत नहीं है. आपको just ये URL enter करना है और जो भी आपका यूजर नेम और पासवर्ड है उसको आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ओके. तो नाउ वी विल गो देयर एक्चुअल एप्लीकेशंस एंड सिंपली आई विल हिट दिस login.salesforce.com, ओके, दैट्स इट. एंड व्हाट द यूजर्स नेम, इट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स, यू शुड ऑलवेज रिमेंबर द यूजर्स नेम, ओके. द यूजर नेम इज दिस एंड द पासवर्ड, ओके. आई विल एंटर द यूजर नेम एंड पासवर्ड. It will cross-check the username and password and enter into the Salesforce platform. ठीक है, इसने username और password check कर लिया और यहाँ पे Salesforce platform enter कर दिया. आपको ये जो mobile numbers पूछ रहा है आपसे, it's not mandatory, it's the optional. Okay, just skip this process. So now the Salesforce dashboard part is live. Okay, and you are entering into the Salesforce dashboard part again. तो मतलब इसका मतलब ये है कि जब आप फर्स्ट टाइम सेल्सफोर्स के अंदर जाएंगे तो सबसे पहला जो प्रोसेस है वो सेल्सफोर्स में आपको साइन अप करना है. साइन अप करने के लिए आपको वैलिड ईमेल आईडी लेना पड़ेगा. उसके बाद
आफ्टर दैट यू कैन गो इनटू द लॉगिन, उसके बाद आपको लॉगिन करना रहेगा और उसके बाद आप सेल्स पोस्ट डैशबोर्ड में आ जाएंगे. ओके, एंड व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप? अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है सेल्स पोस्ट के अंदर, कि इसका जो बैक एंड है, बैक एंड मतलब ये जो पार्ट है, इट इज कॉल्ड बैक एंड. एवरी एप्लीकेशन हैज टू पार्ट, आई थिंक दैट एवरी वन इज अवेयर फॉर दिस. हर एप्लीकेशन के दो अलग अलग क्या होते हैं, पार्ट होते हैं. द फर्स्ट वन इज अ फ्रंट एंड एंड द सेकेंड वन इज अ बैक एंड. ओके, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप YouTube के अंदर जाते हैं तो YouTube के अंदर आपको दोनों पार्ट्स मिलते होंगे. यदि कोई यूट्यूबर होगा ठीक है, तो उसके अंदर उसका फ्रंट एंड भी मिलेगा, उसका बैक एंड भी मिलेगा. ठीक है, जैसे मेरे पास ये YouTube का क्या है, ये फ्रंट एंड है मेरे ख्याल से. आई थिंक दैट एवरीबडी न्यू अबाउट इस, दिस इज द फ्रंट एंड ऑफ YouTube. ओके, वी हैव आवर ओन YouTube प्लेटफॉर्म ऑल्सो, शिवा कॉन्सेप्ट सोल्यूशन, यू कैन सिंपली टाइप ऑन YouTube. ओके, तो दिस इज द YouTube फ्रंट एंड. ओके, and now we will go here, if we have credentials and we click on this, then this is the YouTube backend. Okay, the YouTube provide both, every applications provide two different part, the front end and back end. Okay, but YouTube is not a software as a services. Okay, this is not a software as a services, this is a complete applications. Okay, that will be created by scratch. Okay, so YouTube aapka Salesforce mein nahi bana hua hai, ye पाइथन जेंगो एप्लीकेशंस, पाइथन या जेंगो प्लेटफॉर्म के थ्रू बनाया गया एप्लीकेशन है और ये बाय स्क्रैच बनाया गया. ओके, इस टाइप के एप्लीकेशन भी चाहे तो आप सेल्सफोर्स के थ्रू बना सकते हैं. ओके, तो एवरीथिंग, बहुत सारे लोगों को डाउट है कि सेल्सफोर्स इज ओनली फॉर सीआरएम, नॉट इज, नॉट एल्स. ठीक है, सेल्सफोर्स इज नॉट ओनली द सीआरएम, यू कैन क्रिएट एनी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स. ओके, यूजिंग सेल्सफोर्स. ओके, इवन मोबाइल एप्लीकेशन ऑल्सो यू कैन क्रिएट क्रिएट यूजिंग सेल्सफोर्स विदाउट coding. Okay, but Salesforce has another options. If you are creating the complex applications, then coding part also provided by the Salesforce equivalent to Java. Okay, so Salesforce जो है coding part भी provide करता है. यदि आपको कोई complex applications बनाना है जो Salesforce ने पहले से रेडीमेड करके नहीं रखा है, तो Salesforce आपको यह भी फैसिलिटी देता है कि आप एज अ डेवलपर, एज अ कोडर, एज अ प्रोग्रामर भी Salesforce में काम कर सकते हो और Salesforce के अंदर applications development कर सकते हो. तो आज के डेट में जो वेब इंडस्ट्री है और जो क्लाउड इंडस्ट्री है, इन दोनों टाइप के जो एप्लीकेशन है हम सेल्सफोर्स से बना सकते हैं. अब आप सोचते होंगे कि पूरे कंपनियां फिर सेल्सफोर्स पे काम क्यों नहीं कर रही, उसका रीजन मैं आपको बताना जा रहा हूं कि सेल्सफोर्स अभी बहुत ज्यादा अभी लॉन्च हुआ है. पहले सेल्सफोर्स सिर्फ एक डेटाबेस था और इसका एक बहुत ही सिंपल यूजर इंटरफेस था. आज के डेट में सेल्सफोर्स के अंदर लाइटनिंग एप्लीकेशन, लाइटनिंग अप्रोच आ चुका है. ठीक है, LWC सेल्सफोर्स के अंदर का जो सबसे बड़ा जो रिवोल्यूशन है वो क्या है, LWC लाइटनिंग वेब कंपोनेंट्स. और लाइटनिंग वेब कंपोनेंट्स के थ्रू आप जिस तरीके के एप्लीकेशन एंगुलर JS से बना सकते हैं, रिएक्ट से बना सकते हैं, जावा से बना सकते हैं, पाइथन से बना सकते हैं, उन सभी टाइप के एप्लीकेशंस आप बहुत ही आसान तरीके से सेल्सफोर्स से बना सकते हैं.